सवात बोनीर समेत मालाकंड डिवीज़न में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। सवात बोनीर, शांगला और गिरदोनवा में ज़लज़ले के झटके महसूस हुए। ज़लज़ला पैमा मरकज़ के मुताबिक ज़लज़ले की शिद्दत 4.1 और गहराई 22 किलोमीटर थी। ज़लज़ले का मरकज़ बटखीला से 6.5 किलोमीटर दूर जनूब मगरिब में था। रिपोर्ट के मुताबिक सवात बोनीर समेत मालाकंड डिवीज़न में ज़लज़ले से अभी फौरी तौर पर किसी जानी और माली नुकसान की इत्तला सामने नहीं आई।